नमस्कार साथियों, मैं रिंपू कुमार। मेरा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। हौसला बढ़ाते रहें, धन्यवाद। हेलो गाइस, वंस अगेन वी सी यू वेलकम इन द एक्सरसाइज 6D। टुडे वी आर गोइंग टू जस्ट डिस्कस अबाउट द डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9। एज यू नो दैट द डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9, डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9 इज द सेम ऑफ द डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 3 एज वी डू इन डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 3 वी हैव टू जस्ट डू इन सेम इन डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 9। The divisibility rule of 9 is if sum of the number of its digit is a multiple of 9, that means that given number is also divisible by 9. Okay, once again I repeat, divisibility rule of 9 is if the sum of all its digit of any number is a multiple of 9, that means the number is also divisible by 9. So as I'm telling you, see and do it. Hey, as you can see here, I just find the sum of all 5 plus 4 plus 0 plus 8 plus 1 plus 0. Now it became 18, and we have to divide it 18 by 9, and this is divisible by 9. That means this number is divisible by 9. Okay, we have to do similar thing with question number 6B. Once again, you can see that in question number 6B is if you find the sum of its digits 5 plus 4 plus 2 plus 3 plus 1 plus 4, 5, 1, 4, 1, 5, 3, 8, 2, 10, 10, 9, 19. And as we know that 19 is not a factor of, not a multiple of 9. So we can say that question number 6B is not a divisible by 9. Once again, you can see in question number 6C, if you find the total sum of these digits, you will get 18. And 18 is divisible by 9, so we will get 2. By this way, we can say that question number 6C is divisible by 9. And you can also see in question number 6D, it is not divisible by 9, so this number is also not divisible by 9. Okay, just note it down fast. Okay, question number 7 is saying that write all the two digit numbers that are divisible by, first question is 2 as well as 10. That means you have to write all the two digit number that is divisible by 2 and 10 by both, as well as, that means here refers as together, as well as refer here together. That means first number is 20. Once again, you can see here in the question number B, 7B, you have to write all the two digits number that is divisible by 5 as well as 10. Guys, you have to just find out the number. Now you can see here 10.
And in question number C, we can also see 3 as well as 10. 3 as well as 10. That means 30, 60 and 90. Just note it down, guys. Question is telling that find the all numbers between 20 and 40 that are divisible by first of all, I have written here from between 20 to 40, 21 to 39. Now you have to find those number which are exactly divisible by 2. You have to write here. Okay guys, just note it down, this is the answer. Sorry, 10 is not here. Two as well as 5 and 2 as well as 10, only 30 is here, between the 20 and 40. So you have to write down fast. Just note it down, guys. ये देखिए revision of exercise 1B हम लोग start कर रहे हैं. पहला question कहता है कि आपको राइट द प्लेस वैल्यू ऑफ द इनसर्कल डिजिट्स. इनसर्कल डिजिट्स में क्या है, 5 है इनसर्कल्ड किया हुआ. अब किस पोजीशन पे है वो देखते हैं. इधर से वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, किस पोजीशन पर है, टेंस प्लेस पे है. तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सिंपली 10 से मल्टीप्लाई कर देते हैं. ध्यान से देखिएगा, चलिए इस तरह से आपको इसको बना के लाना होगा, घर पे पूरा बना लेंगे. अब मैं दूसरे क्वेश्चन की ओर मूव करता हूँ. दूसरा क्वेश्चन कहता है फेस वैल्यू. देखो प्लेस वैल्यू में हम लोग ना पोजीशन से मल्टीप्लाई करते हैं, जबकि फेस वैल्यू में चाहे जो भी डिजिट रहता है सेम टू सेम उसी डिजिट को हम लेते हैं. इस तरह से प्लेस वैल्यू फर्स्ट क्वेश्चन में निकल गया और दूसरे में फेस वैल्यू निकल गया. देखिए इस क्वेश्चन में कहता है राइट इन एक्सपेंडेड फॉर्म. ठीक है, ये तो पहले से एक्सपेंड फॉर्म में लिखा हुआ है. अभी यहाँ हम लोग वैल्यू बैठा देंगे और जो है ना नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं इसका, जैसे ये मान चलो कितना है, वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, यानी 5327. चलो इसको यहाँ वैल्यू लिखते हैं.
देखिए इसका आंसर हम लोग इस तरह से लिखेंगे, 1000 प्लेस पे कितना है, 3 है तो उस बॉक्स में 3 लिख देंगे, 100 प्लेस पे क्या है, 0 है तो 0 लिख देंगे, 10 प्लेस पे क्या है, 4 है तो 4 लिख देंगे, और 1 प्लेस पे 0 है तो 0 लिख देंगे, और नीचे फिर उसका वैल्यू लिख देंगे। इस तरह से तीसरा क्वेश्चन बन गया। चलिए जल्दी लिखिए। क्वेश्चन इज सेइंग दैट सर्कल द करेक्ट न्यूमरल्स, हियर इज रिटन फॉर 9,509 tens, 9,509 tens, जस्ट चेक इट आउट गाइस, वेयर इज इट, दैट मीन्स 9,590, 9,590, यू हैव टू सर्कल द आंसर, दैट आंसर इज द परफेक्ट, यू हैव टू जस्ट सर्कल इट आउट। ओके गाइज, बाय दिस वे एक्सरसाइज 1B इज यहाँ जो है क्वेश्चन के अनुसार आपको क्या करना है, आपको ग्रेटर देन, लेस देन या इक्वल टू का सिंबल देना है। तो क्वेश्चन नंबर 1A में देखो क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर ए में देखना है कौन बराबर है। तो हम लोग क्या देखते हैं कि दोनों तरफ फोर डिजिट है, चलो ये इक्वल हो गया। अब फिर हम लोग लास्ट के पहले से देखना शुरू करते हैं, इधर 1 है इधर 2 है, तो स्वाभाविक है कौन, 2 वाला ग्रेटर हो गया, तो हम लोग 2 वाले को बड़ा कर देंगे। फिर से अब क्वेश्चन नंबर बी में देखेंगे, हम लोगों ने किस तरह सीखा था कि पहले नंबर ऑफ डिजिट्स देखते हैं, देयर इज आल्सो 4 डिजिट, देयर इज आल्सो 4 डिजिट, दैट मीन्स नंबर ऑफ डिजिट्स इज इक्वल, नाउ सी द प्लेस, लास्ट डिजिट इज 5 एंड देयर इज 3, दैट मीन्स 5 इज ग्रेटर देन 3, दैट मीन्स 5315 इज ग्रेटर देन 3515। यू विल डू एट होम वेरी स्मूथली। ओके वंस अगेन आई वुड लाइक टू मेक यू कंसर्न अबाउट दिस, देयर इज अ रिमेंबर टर्म, देयर इज अ रिमेंबर टर्म, सी द स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर इज 1000 एंड ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर इज 9999। 0 to 9 आर 1 डिजिट नंबर, 10 to 19 आर 2 डिजिट नंबर, 100 to 3 डिजिट नंबर, यू हैव टू जस्ट कीप इन योर माइंड। ग्रेटेस्ट नंबर, वॉट विल यू डू, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू जज अबाउट इट्स नंबर ऑफ डिजिट्स, देयर आर ऑल्सो नंबर ऑफ 4 डिजिट 4 डिजिट 4 डिजिट 4 डिजिट, दैट मीन दिस ऑल आर इक्वल्स, एंड यू हैव टू जस्ट फाइंड द डिजिट एट द 1000 प्लेस, देयर आर ऑल आर इक्वल 9, नाउ यू हैव टू जस्ट 100 प्लेस, 100 प्लेस 3 2 5 3, दैट मीन्स 5 इज ग्रेटर, देयर इज 9 5, दैट मीन्स दिस नंबर इज greater, that means greatest, you have to just circle it out। गाइज यू वंस अगेन यू कैन सी दैट इन क्वेश्चन नंबर 3A यू हैव टू सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिसाइड ऑन द बेसिस ऑफ सेम थिंग, देयर इज ऑल आर 4 डिजिट्स एंड हैव टू जस्ट जस्ट द 4th डिजिट, दैट मीन्स 1000 प्लेस, 1000 प्लेस आर इक्वल अबाउट 2 एंड 100 प्लेस इज 1 1 1, दैट मीन्स 0 0 2 0 इज द स्मॉलेस्ट। Just circle it out. This is the answer of this question. Just do it, guys. There is a given some digits.
यू हैव टू फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर एंड स्मॉलेस्ट नंबर बाय यूजिंग दिस डिजिट्स. नाउ वी हैव टू जस्ट क्रिएट अ नंबर विथ दिस डिजिट्स ग्रेटेस्ट. एज अर्लियर यू रीड अबाउट दिस, इफ यू हैव टू राइट ग्रेटेस्ट नंबर देन यू हैव टू राइट इन दिस डिजिट्स इन डिसेंडिंग ऑर्डर. And if you want to write the smallest number from these digits, you have to just write in ascending order. So we have to just utilize this theory to find the answer of these questions. Okay, I'm just going to do. Please watch your board. Descending was 6, 5, 4, 3. You can see here, guys, if you write these digits in descending order, we will get greatest number of these digits. And if you write the in ascending order, you will get the smallest number of these digits. Okay, guys, note it down fast. And bye, guys, you have to just do a just complete exercise 1B and 1C at your home. Be practiced very well because your examination is at your hand.